हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल मून की मम्मी रियल लाइफ रियल होम। खांसी से सभी परेशान हैं। मौसम चेंज हो जाए तो भी खांसी, बुखार हो तो भी खांसी, अगर कोई हम बाहर का कुछ खा लें तो भी खांसी, बच्चे हों बूढ़े हों जवान हों, खांसी से सभी परेशान हो जाते हैं। तो मैं आज खांसी में कुछ घरेलू टिप्स, कुछ घरेलू नुस्खे बताऊंगी। सूखी खांसी कुछ ज़्यादा ही तकलीफ़ देह होती है। सूखी खांसी में कफ नहीं आता है, सिर्फ खांसी आती है जो परेशान करती है। खांसी अगर ज़्यादा दिन तक आए तो उसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी आने पर चिकित्सक से संपर्क जरूर लेना चाहिए, डॉक्टर को अवश्य दिखाना चाहिए। हींग, त्रिफला, मुलेठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी खांसी में बहुत फ़ायदा मिलता है। तुलसी, काली मिर्च, अदरक की चाय पीने से भी खांसी समाप्त हो जाती है। त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीने से भी खांसी में फ़ायदा होता है। अदरक का रस निकाल कर शहद में मिलाना, ये तो सभी जानते हैं। दिन में कम से कम उसको 3 या 4 बार 1-1 चम्मच लेना चाहिए। 2 दिन में खांसी ठीक हो जाती है। शहद, किशमिश और मुनक्का को मिलाकर खाने से खांसी भी ठीक हो जाती है। तो खांसी आने पर सौंठ को दूध में डालकर उबाल लीजिए। शाम को सोते वक्त इस दूध को पी लीजिए। ऐसा करने से कुछ दिनों में ही खांसी ठीक हो जाती है। 1 ग्राम सेंधा नमक और 125 ग्राम 125 ग्राम पानी को मिलाकर गर्म कीजिए। जब उबलते हुए आधा पानी रह जाए तो उसे पी लीजिए। सुबह शाम इस पानी को पीने से कुछ ही दिनों में खांसी बंद हो जाती है। खांसी होने पर सेंधा नमक की डली को आग पर रखो, अच्छे से गर्म कर लो या तवे पर भून लीजिए। जब नमक की डली गर्म होकर लाल हो जाए तो तुरंत आधा कप पानी में मिलाकर घोल लीजिए। उसके बाद नमकीन पानी को पी लीजिए। ऐसा पानी सोते वक्त 2-3 दिन पीने से खांसी में आराम मिल जाता है। सेंधा नमक वैसे भी बहुत फ़ायदा करता है और अगर खांसी में भून कर लिया जाए तो अच्छा फ़ायदा देता है। तुलसी के पत्ते, काली मिर्च, काला मुनक्का, एक मुनक्का वैसा आता है किशमिश जैसा, एक आता है काला, और गेहूं के आटे का चोकर जो हम छानते हैं। आजकल तो आटे ऐसे आते हैं कि उसको छानो तो कुछ निकलता ही नहीं है, चक्की के आटे में छानस निकलती है। मुलेठी और बनफसा के फूल, बनफसा के फूल जानते होंगे, मिल जाते हैं पंसारी की दुकान पर। इन सब को पानी में उबाल लें। इन सब को सिर्फ 4-4, 5-5 नग, मतलब 4-4, 5-5 पीस ही लेना है। पानी में उबाल लेंगे। जब पानी आधा रह जाएगा तो ठंडा करके छान लो और गरम बतासे में डालकर रात को सोते समय गरम गरम पी लो या बतासा खा लो, फिर पानी पी लो। इस खुराक को 3-4 दिन लेने से खांसी ठीक हो जाती है। थोड़ा सा ये कड़ा लगता है। गाय के दूध का 15-20 ग्राम घी और काली मिर्च को एक कटोरी में लेकर हल्की आंच पर गर्म करें। जब काली मिर्च गर्म हो जाए तो उसमें थोड़ा सा ठंडा करके घी डालें और पिसी हुई मिश्री मिला दें। उसके बाद काली मिर्च निकाल कर रख लीजिए। इस खुराक को 2-3 दिन तक लेने से भी खांसी बंद हो जाती है। ये तो घरेलू नुस्खे होते हैं आजमाने के लिए। अगर इनसे भी फ़ायदा ना हो तो डॉक्टर के पास ज़रूर संपर्क करना चाहिए, जाना चाहिए। तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे बताइएगा, और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छे अच्छे घरेलू नुस्खे, भजन, पूजा, कीर्तन पाठ के लिए और अच्छी अच्छी रेसिपी के लिए। तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। पता नहीं किस वीडियो से किसका भला हो जाए। टिल देन, बाय बाय, जय माता दी।